खबर शाहपुरा से है, जहां नीलगाय के बच्चों को कुत्तों ने नोच खाया है। इस नीलगाय का पता लगते ही टीम मौके पर पहुंची, किंतु दुर्भाग्य से पहली बार जय श्री राम सेवा समिति की टीम को निराशा हुई। मौके पर मिली जानकारी के हिसाब से इसको रात में कुत्तों ने घेर कर पकड़ लिया और नोच खाया है। सुबह आज 11:30 पर खबर मिली कि एक नीलगाय का बच्चा अमरपुरा रोड पर कब्रिस्तान के पीछे जाटों की ढाणी के खेत में जख्मी हालत में पड़ा है। खबर मिलते ही 5 मिनट में टीम पहुंची, किंतु देखा तो नीलगाय मृत अवस्था में मिला। हमें बहुत दुख हुआ। उन्होंने कहा कि सुरक्षित जीवन को बचाने के लिए कुछ नहीं कर सके। कृपा की किसी भी पक्षी को घायल अवस्था में देखते ही समय पर एक बार समिति को जरूर अवगत करवाएं। आपके इस छोटे से प्रयास से किसी बेजुबान के प्राण बच सकते हैं।